वो आरो का बहुत ही हाँ वो चलता नहीं। भाई वो तो मैं फ़ोन किया उनको, मैं भी फोन किया था, बोला हाथ नहीं लगाने का। मैं बोला ठीक है। मैं उनको बोला मेरे साथ चलो, मैं जा रहा हूँ ना, मेरे साथ चलो, है कि नहीं? हाँ मैं बोला ठीक है, मेरे क्या करना है, कोई काम। हम्म।